बहुत अच्छा है भाई, सुकून है, कोई आवाज़ नहीं, कोई नहीं, एकदम साइलेंट एरिया है। अगर आपको फूड ब्लॉकर्स मिल जाएंगे, सब ब्लॉकर्स मिल जाएंगे। मैं सबसे पहले ट्री कटिंग ब्लॉकर सभी मिलेगा तुमको। बहुत जल्दी आने वाला हूँ मैं यूट्यूब पे, आप देख पाओगे मुझे। और आपको ये भी बताऊँगा मैं किस तरीके से झाड़ काटते और किस तरीके से उतारते और किस तरीके से सेफ्टी से उतारते।